अगर आपकी गाड़ी में P0300 फॉल्ट कोड आ रहा है तो इसका मतलब है रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर डिटेक्टेड, यानी इंजन के सिलेंडर ठीक से फायर नहीं कर रहे। इससे गाड़ी में वाइब्रेशन, पिकअप कम होना और फ्यूल कंजम्पशन ज्यादा होना जैसी प्रॉब्लम आती है। अब जानते हैं 5 जादुई पॉइंट्स जिनसे P0300 की प्रॉब्लम जड़ से खत्म होगी। नंबर 1, स्पार्क प्लग्स और इग्निशन कॉइल्स चेक करें, ये खराब होने पर मिसफायर आता है। 2, फ्यूल इंजेक्टर्स क्लॉग्ड हो तो उन्हें साफ करें या रिप्लेस करें। 3, फ्यूल पंप और फ्यूल प्रेशर को चेक करें, कम प्रेशर भी मिसफायर कराता है। 4, वैक्यूम लीक या एयर इनटेक होस में क्रैक है तो उसे रिपेयर करें। 5, ECU स्कैन करके सेंसर्स जैसे ऑक्सीजन सेंसर, क्रैंकशाफ्ट, कैमशाफ्ट सेंसर चेक करें और फॉल्टी सेंसर रिप्लेस करें। इन 5 टिप्स को फॉलो करके आप P0300 फॉल्ट कोड की प्रॉब्लम को जड़ से खत्म कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में हम इन सभी सेंसरों पर भी बात करेंगे। ऐसी ही और जानकारी के लिए हमारे चैनल 5 टिप DTC गुरु को सब्सक्राइब करें।